सो ये जस्ट बोस हमें डिलीवर हुआ है, बताना भूल गया था। बोस की ईयरफोन मैं काफ़ी टाइम से इसको लेना चाह रहा था। ये आईपैड, आईफोन, आईपॉड, एंड्रॉयड के साथ चलता है। हम लोग उसे आईफोन के साथ यूज़ करेंगे। तो ये है, तो इसको ओपन करें मैडम। So ये nice, so ग्रेट। beautiful. एक मिनट, इसमें ये दिखाया था, ये यहाँ कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं इसके। Okay. और ये हमें बॉक्स मिला है बोस का, देखते हैं क्या है। शायद नहीं है, इसको धीरे धीरे इसको ओपन करते हैं। तो इसके अंदर This is ये हमें कुछ ईयरबड्स मिले हैं इसके कान में लगाने के। ये भी ईयरबड्स है, अलग अलग साइज़ के, स्मॉल और लार्ज, मीडियम जो है इसी में फिटेड आते हैं। ये इसकी चार्जिंग केबल, ये कौन सा USB, हाँ ये रेगुलर USB चार्जिंग केबल है। एक मिनट, इसको ऐसे थोड़ा सा ताकत लगा रही है। so nice. इसको मैं ट्राई करूँ? यस यस. फिर आप कड़ी को इसको यहाँ दिखाइए। थैंक यू. तो ये है बेसिकली बोस, ये पीछे उसका चार्जिंग सॉकेट और सामने से इसको दबा के ज़रा खोलें। Oh my god. दिख रहा है इसकी दोनों लाइट्स जल रही हैं, मतलब ये चार्ज हो रहा है। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। हम इसको अब सुनते हैं और आपको बताते हैं कि ये कैसा है। थैंक यू।